A very good morning to all students. Once again, we are coming to introduce a new topic of chapter number 11 of Business Studies, class 12. In the last few videos, we discussed the chapter number 11, that is a marketing management. In this chapter, we already discussed the different theoretical concepts related to the marketing, as well as in the last video, we discussed the factor affecting the price determination. When we decide the price of any particular product, so how we will decide the price of particular product, it will be discussed in the last video. There are basically six factors which influence the price of the product, that is a cost of the product, utility and demand of the product, extension of the competition in the market, government and legal regulations, marketing method used, and pricing objective. As well as in the last video, we discussed the third element of marketing mix, that is a place mix. The place mix is also known as the physical distribution. In the place mix is a type of the element of marketing mix which is concerned with the making the goods and service available at the right place so that people can purchase the same. And the two important decisions are included in the place mix. The first one is a channel of distribution, the decision regarding the channel of distribution, and number two, the decision regarding physical movement of goods. In the last video, we already discussed what is physical distribution and what are the channel of distribution. The channel of distribution are set of individual and firm that make title or assist in transferring title or particular goods and services as they move from producer to consumer. And the whole channel of distribution include the wholesaler, retailer, manufacturer, agents and consumer. In today's video, today we will move to the next topic of the third component of marketing mix, that is a place mix, that is a types of channel of distribution. You know very well, the place mix consists the two important decisions, the decision regarding the channel of distribution, and number two, the decision regarding the physical movement of the goods. So after the discussing what is channel of distribution, now we will move to the next topic of this chapter, that is the types of channel of distribution. So you can see that the major types of channel of distribution are as follows. You can see that there are basically two types of the channel. First one is a direct channel and second one is an indirect channel. So how many types of channel of distribution? There are basically two types of channel of distribution. The first one is a direct channel. Direct channel means zero level channels, in which we can say the most simple mode of distribution is direct distribution, where the goods are directly made available to the consumer from the manufacturer. यानि डायरेक्ट लेवल चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन का एक ऐसा टाइप्स है जिसमें हम गुड्स मैन्युफैक्चरर से कंज्यूमर तक अवेलेबल कराते हैं. यानी यहाँ सिर्फ दो पार्टीज होती हैं. यू कैन सी द वन पार्टी इज मैन्युफैक्चरर एंड सेकेंड पार्टी इज द कंज्यूमर. मैन्युफैक्चर गुड्स बनाता है और डायरेक्टली कंज्यूमर को सेल करता है. बीच में कोई भी मिडल मैन नहीं होता है. सो दैट्स वाई दिस चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन विल बी नोन एज द डायरेक्ट चैनल. एंड डायरेक्ट चैनल इज ऑल्सो नोन एज अ जीरो लेवल चैनल. And this channel is a very simple mode of distribution channel. For example, Bata selling through its own retail outlets, similarly mail order selling, internet selling, selling through its own sales service forces. So agar aap Bata ka example ho, to you can see that Bata company khud Bata shoes manufacture karti hai, as well as apne khud ke directly showroom construct karake use directly kisko sell karti hai, consumer ko sell karti hai. So it's a very simplest example of the direct level, that is the zero level channels. So under the zero level channels, producer provide its goods after the manufacture to the consumer without use of any intermediary. Matlab bina kisi mediators ki help ke wo directly kisko goods available karata hai to the consumer. So you can see that what is direct channel. Let's we discuss this channel with this figure. You can see that in this type of distribution channel, manufacturer directly concerned with the manufacturer to the consumer. यानी इसमें directly manufacturer क्या करता है, consumer से relate करता है, consumer को directly sell provide करता है. So it is a very biggest example of direct selling in which
manufacturer firstly manufacture the goods and services and thereafter provide the goods and service to the consumer directly without taking any help of intermediary. इंटरमीडियरी मतलब यू नो वेरी वेल मैन्युफैक्चरर कंज्यूमर के बीच में कई सारे इंटरमीडियरीज को यूज़ किया जाता है लाइक अ होल सेलर रिटेलर एजेंट्स. सो कुछ कंपनीज ऐसी होती हैं जो अपने प्रोडक्ट एंड सर्विस को डायरेक्टली कंज्यूमर को अवेलेबल कराती हैं, ना तो वो बीच में कोई होल सेलर का यूज़ करती हैं, ना कोई रिटेलर का यूज़ करती हैं, ना कोई स्पेसिफिक एजेंट्स को यूज़ करती हैं, जस्ट काइंड ऑफ बाटा. द सेकेंड टाइप ऑफ चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन इज द इनडायरेक्ट चैनल. वॉट इज द इनडायरेक्ट चैनल? यू कैन सी दैट the opposite term which are used the distribution channel. So when one or more intermediaries is involved in the distribution network, when one or more intermediaries is involved in the distribution channel, then it is referred as the indirect channel. What is indirect channel? Basically indirect channel kya hota hai, jab manufacturer and consumer ke beech mein एक या एक से अधिक इंटरमीडियरी, या किसी एक इंटरमीडियरीज को यूज़ कर लो या किसी और इंटरमीडियरीज को यूज़ कर लो, सो विच इज़ नोन एज द इनडायरेक्ट चैनल. वॉट इज इनडायरेक्ट चैनल? यानी कि वेन द गुड्स एंड सर्विसेज प्रोवाइडेड बाय द कंज्यूमर प्रोवाइडेड टू द कंज्यूमर इनडायरेक्टली विद द हेल्प ऑफ इंटरमीडियरीज, सो दिस इज कॉल्ड इनडायरेक्ट चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन. So what is indirect channel of distribution? Indirect channel of distribution means when one or more intermediaries involved in the distribution network, yani jab consumer manufacturer se directly goods and service purchase nahi karta hai balki manufacturer apne goods and services kai sare intermediaries ko use karke customer tak pahunchata hai consumer tak pahunchata hai, so this is known as the indirect channel. Okay, and the various indirect channels ke kai types hain. The first type is manufacturer, retailer and consumer. This is also known as the one level channel. So you can see that the picture, basically this picture is very useful for the studying the whole concept related to the types of distribution channel. The first is one level channel. You can see that one level channel means मैन्युफैक्चरर एंड कंज्यूमर के बीच में एक इंटरमीडियरी यूज किया जा रहा है, सो दिस इज नोन एज द वन लेवल चैनल. इन दिस मेथड एन इंटरमीडियरी इज यूज्ड. इस लेवल ऑफ चैनल में क्या यूज किया जाता है? इंटरमीडियरीज को यूज किया जाता है, यानी फर्स्टली मैन्युफैक्चरर सेल गुड्स डायरेक्टली टू द रिटेलर इंस्टेड ऑफ सेलिंग गुड्स टू द एजेंट्स ऑफ होलसेलर. यानी इसमें क्या करता है मैन्युफैक्चरर? डायरेक्टली गुड्स किसको सेल करता है? छोटे छोटे एजेंट्स को सेल करता है जो रिटेलर्स के काम करते हैं. यानी वो एजेंट्स और होलसेलर को गुड्स सेल ना करके बल्कि डायरेक्टली रिटेलर्स को गुड्स सेल करता है. बट दिस मेथड इज़ यूज फॉर द एक्सपेंसिव प्रोडक्ट. जनरली ये जो मेथड है डिस्ट्रीब्यूशन का, ये एक्सपेंसिव प्रोडक्ट के लिए होता है, क्योंकि यू नो वेरी वेल अगर कोई एक्सपेंसिव प्रोडक्ट है लाइक अ कार, तो अगर हम कार को होलसेलर को दें, होलसेलर रिटेलर को दें, फिर रिटेलर से कंज्यूमर के पास पहुँचाए, तो ये ऑलरेडी पहले से एक्सपेंसिव प्रोडक्ट है. होल सेलर और रिटेलर के चक्कर में ये प्रोडक्ट और महंगा हो जाएगा. दूसरा, यू नो वेरी वेल जब डिस्ट्रीब्यूशन चैनल को हम फॉलो करते हैं और डिस्ट्रीब्यूशन चैनल काफ़ी बड़ा होता है, तो प्रोडक्ट की प्लेस का भी ट्रांसफ़र होता है, प्लेस में भी चेंज होता है, उसके टाइटल ऑफ ओनरशिप में भी चेंजेस होता है. सो यू कैन सी दैट कि जब हम लंबा डिस्ट्रीब्यूशन चैनल लगते हैं, यानी एक से ज़्यादा मीडिएटर्स को लेते हैं, सो वी कैन फाइंड अ डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रॉब्लम. जैसे कि अगर हम कार्स के केस में देखें, तो कार पहले जाएगी होलसेलर के पास, होलसेलर फिर उसको रिटेलर के पास भेजेगा, तो कार को अगर डायरेक्टली होलसेलर एमपी में रहता है और रिटेलर यूपी में है और मैन्युफैक्चरिंग हो रही है सपोज नोएडा में, तो नोएडा से डायरेक्टली कंज्यूमर डायरेक्टली रिटेलर के पास जाए, यूपी में जाए, क्योंकि ऑलरेडी नोएडा में ही यूपी है. सो यूपी का अगर कोई रिटेलर है तो हम डायरेक्टली रिटेलर के पास कार क्यों ना भेजें? अगर हम वो चीज़ें घूमती रहेंगी तो उस पर एक्स्ट्रा ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी बियर होने लगेगा. सो बेसिकली इफ यू आर टेकिंग दिस प्रोडक्ट दिस लेवल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन इज यूजफुल फॉर द एक्सपेंसिव प्रोडक्ट. तो व्हाट इज द वन लेवल चैनल? वन लेवल चैनल इज अ टाइप ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन चैनल, इज अ टाइप ऑफ इनडायरेक्ट डिस्ट्रीब्यूशन चैनल इन विच मैन्युफैक्चर sell goods directly to the retailer and thereafter retailer sell these goods to the consumer.
and this method is used for the expensive product. For example, fast moving consumer goods, that is Maruti Udyog sell its car through company approved retailers. So क्या करती हैं, जो मारुति उद्योग है यानी मारुति जो कार्स अपनी बेचती है वो पहले अपने अप्रूव रिटेलर्स को कार देती हैं, फिर रिटेलर किसको देता है, कंज्यूमर. सो यू कैन सी दैट द डिफरेंट एजेंसीज, कार एजेंसीज वो रिटेलर्स हैं जिसे मैन्युफैक्चरर डायरेक्टली अपने यहाँ अप्रूव करता है कि इस रिटेलर के पास हम अपने गुड्स को भेजेंगे. यू कैन सी दैट द बाइक एजेंसीज, अगर आप रिलेट करोगे बाइक या स्कूटी खरीदने जाते हो तो यू कैन सी दैट TVS की बाइक एंड स्कूटी का अलग शोरूम होता है एंड होंडा का अलग होता है, हीरो का अलग होता है. वाई इट इज़, साइकिल्स में भी अलग अलग होते हैं. तो यू कैन फाइंड दिस ऑल दिस प्रोडक्ट. ये क्या करते हैं, अपनी एक अप्रूव्ड रिटेलर अपॉइंट करते हैं इन द डिफरेंट सिटीज़ और उन रिटेलर को अपने मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स को ट्रांसपोर्ट करते हैं एंड देयर आफ्टर रिटेलर क्या करता है, कंज्यूमर को गुड्स प्रोवाइड करता है. सो यू कैन सी दैट द मैन्युफैक्चरर, रिटेलर एंड कंज्यूमर. सो दैट्स वाई इन दिस डिस्ट्रीब्यूशन चैनल, इन दिस टाइप ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन चैनल यू फाइंड ओनली वन इंटरमीडियरी इज यूज. सो दैट्स वाई इट इज़ कॉल्ड वन लेवल चैनल. द नंबर सेकेंड इज टू लेवल चैनल. वॉट इज टू लेवल चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन? The two level of channel distribution, that is, in this method manufacturer sell material to the wholesaler, यानी manufacturer पहले material को किसको देता है, wholesaler को, फिर wholesaler to retailer and then retailer to the consumer. So you can see that इस level में दो intermediaries का use हुआ. First intermediary is wholesaler and second is a retailer. So wholesaler after purchasing material in large quantity from the manufacturer and sell in a small quantity to the retailer. जनरली ये लेवल तब होता है जब कोई डे टू डे यूज़ के प्रोडक्ट्स होते हैं, उनको जनरली किस तरह की प्रोडक्ट्स के लिए हम यूज़ करते हैं, क्या करते हैं, मैन्युफैक्चर मटेरियल्स प्रोवाइड करता है, उसको मैन्युफैक्चर करता है और फिर होलसेलर उसको बल्क क्वांटिटी में, लार्ज क्वांटिटी में परचेस करता है फ्रॉम द मैन्युफैक्चर एंड देयर आफ्टर रिटेलर को उनके डिमांड के अकॉर्डिंग उन सारी यूनिट्स को, उन सारी क्वांटिटी, उन सारे मटेरियल्स को छोटी छोटी क्वांटिटीज़ में सेल करता है. And you can easily identify this type of level of channel with the this figure. And you also take the few example that then the retailer make the product available to the consumer. This medium is mainly used to sell consumer non-durable goods. जो non-durable goods होते हैं like a soap, tea, salt, sugar and ghee, इसके लिए use करता है. यानी firstly manufacturer make a shop soap, tea, salt, sugar, ghee. And thereafter, wholesaler purchase such product from the manufacturer in the bulk quantity. Thereafter, retailer purchase such product in a retail quantity. And thereafter, he provide product to the consumer as per their needs. So that's why you can see that this distribution channel use two types of intermediary. That is wholesaler and retailer. That's why it is called two level channels. So now the last level of channel, the last level of indirect distribution channel, that is a three level channel. In the three level channel you can easily see that in this case manufacturer use their own agents and broker. Yani firstly manufacturer kya karta hai, manufacturer only focused on the products and he make the product. Thereafter he appoint its own agents and broker who contact them to wholesaler and then to the retailer. This is done when the line of product is limited and wide coverage is required. Yani isme basically kya karta hai, manufacturer sell deal nahi karta, only kya karta hai, purchase karta hai. Thereafter apne agents appoint karke agent se hi kya karta hai, demand ki requirement pata karta hai, uske according manufacturer karta hai. Agents uske certified hote hain. Agents kya karta hai, मैन्युफैक्चरर्स के थ्रू बनाए गए प्रोडक्ट्स को होलसेलर तक पहुंचाता है एंड होलसेलर फिर रिटेलर को देता है एंड देयर आफ्टर रिटेलर कंज्यूमर को देता है. सो यू कैन सी दैट इन दिस टाइप ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन चैनल एंड दिस टाइप ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, दिस टाइप ऑफ इनडायरेक्ट डिस्ट्रीब्यूशन चैनल वी यूज़ थ्री टाइप्स ऑफ इंटरमीडिएट्स. दैट इज़ फर्स्टली वन द एजेंट, सबसे पहले हमने किसको यूज़ किया, दैट इज़ एजेंट्स को. Thereafter we use wholesaler, thereafter we use retailer. That's why this is called three level channel. So you can see that in the three level channel there are basically three types of middlemen
द थ्री टाइप्स ऑफ इंटरमीडियरीज आर यूज, बट द इम्पॉर्टेंट पार्ट इज दैट कि ये लेवल ऑफ चैनल क्यों यूज़ किया जाता है. बेसिकली टू लेवल ऑफ चैनल तो बढ़िया है, लेकिन दिस टाइप ऑफ लेवल ऑफ चैनल यूज व्हेन द प्रोडक्ट लाइन ऑफ प्रोडक्ट्स इज लिमिटेड बट वाइड कवरेज इज इन्वॉल्व. यानी जब कभी किसी मैन्युफैक्चरर को अपने प्रोडक्ट को बहुत दूर दूर तक यानी वाइड कवरेज में प्रोवाइड करना है, यानी देश के कोने कोने तक पहुंचाना है, सो उसके लिए वो एजेंट्स की हेल्प लेता है. बेसिकली होता क्या है इस तरह के प्रोडक्ट्स में, मैन्युफैक्चरर अपने डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स में कह लो अपने एजेंट्स अपॉइंट करता है, क्योंकि डिफरेंट एरियाज़ में मैन्युफैक्चर नहीं होता, हर एरियाज़ में मैन्युफैक्चर नहीं होता, तो वो सारे स्टेट में जहाँ उसकी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है उसके अलावा जहाँ पे भी उसकी यूनिट्स नहीं है वहाँ अपनी एजेंसीज या एजेंट्स अपॉइंट कर देता है. एजेंट्स क्या करता है, मैन्युफैक्चरर से कॉन्टैक्ट कर उसके प्रोडक्ट की डिमांड क्रिएट करता है, डिमांड क्रिएट करने के बाद उस प्रोडक्ट की डिमांड को फुलफिल करने के लिए सप्लाई करता है, होलसेलर से कॉन्टैक्ट करता है, रिटेलर्स फिर देयर आफ्टर होलसेलर के पास जब रिटेलर जाता है प्रोडक्ट के लिए तो होलसेलर रिटेलर्स को उस प्रोडक्ट को सेल करने के लिए कन्वीनियंट करता है या कुछ ऑफर्स भी देता है. बेसिकली न्यू प्रोडक्ट के साथ ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है. बेसिकली मैं अगर बात बताऊँ एक बहुत ही छोटा सा एग्जांपल, दैट इज़ बालाजी वेपर्स हैं, यू कैन सी दैट एंड यू कैन ऑल्सो कंज्यूम सच काइंड ऑफ द प्रोडक्ट्स. वेपर्स लाइक अ चिप्स, लेज अपनी चिप्स निकालता है, उसी तरह से उसने भी उसकी जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है विच आर सिचुएटेड इन गुजरात. सो बेसिकली गुजरात से और यहाँ पर इनिशियली उसके पास कोई भी मार्केट नहीं था अदर देन गुजरात. सो उसने क्या किया, थ्री लेवल ऑफ चैनल अपॉइंट किया, उसने डिफरेंट स्टेट्स में स्पेशली इन द यूपी बिहार उसने अपने एजेंसीज ओपन की, एंड देयर आफ्टर गुजरात से अपने उसने गुड्स को कहाँ सप्लाई किया, एजेंट्स के पास. एजेंट्स ने होलसेलर को एक अच्छे मार्जिन पे, अच्छे प्रॉफिट मार्जिन पे उस गुड्स को सप्लाई किया, होलसेलर ने रिटेलर को भी प्रॉफिट कमाने के लिए उस तरह के प्रोडक्ट को दिया. एंड दैट्स व्हाई वी कैन सी दैट इन आवर मार्केट कि एक ऐसा प्रोडक्ट जो गुजरात में मैन्युफैक्चर हो रहा है वो ईजिली अवेलेबल है हमारे घरों तक. सो बेसिकली जब यूनिट कम होता है, एफर्ट कम लगाना चाहते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा एरिया कवर करना चाहते हैं, तो जनरली मैन्युफैक्चरिंग कंपनी प्रेफर्ड थ्री लेवल ऑफ चैनल. सो इसमें सबसे बड़ा चैलेंज होता है अपॉइंट देयर ओन एजेंट्स. सो यू कैन सी दैट द होल डिस्ट्रीब्यूशन चैनल विल बी कवर्ड इन टू द टू कैटेगरीज. द जो पूरी जो डिस्ट्रीब्यूशन चैनल है वो दो कैटेगरीज में डिवाइड की गई है. द फर्स्ट कैटेगरी यू कैन सी दैट इन दिस पिक्चर, द फर्स्ट वन इज डायरेक्ट चैनल. मीन्स डायरेक्ट चैनल में क्या होता है, मैन्युफैक्चरर डायरेक्टली सेल देयर प्रोडक्ट्स गुड्स टू द कंज्यूमर, जस्ट लाइक अ बाटा एंड एदिक अदर काइंड ऑफ शॉप्स लाइक अ रिलायंस ट्रेंड्स. रिलायंस भी मैन्युफैक्चर करता है खुद के प्रोडक्ट्स, खुद के क्लॉथ्स, और उसको क्या करता है डिज़ाइनर क्लॉथ्स को वो खुद के शोरूम से ही सेल करता है. यू कैन ऑल्सो सी द बिंग ह्यूमन ब्रांड्स. बिंग ह्यूमन ब्रांड्स भी क्या करते हैं, खुद मैन्युफैक्चर करते हैं अपनी टी शर्ट्स एज वेल एज द स्पेशली क्लॉथ्स, और उसको डायरेक्टली शोरूम्स में जो शोरूम से मल्टीप्लेक्स शोरूम्स में अपने अपने शॉप्स ओपन करके डायरेक्टली कंज्यूमर को रिटेल सेल करता है. आप किसी सिंपल शॉप में जाकर यू कैन नॉट बाई द बाटा प्रोडक्ट, ओरिजिनल बाटा प्रोडक्ट. सो अगर आप बाटा प्रोडक्ट ओरिजिनल खरीदना चाहते हैं तो यू कैन डायरेक्टली कॉन्टेक्ट विद द बाटा शो. इफ़ यू वॉन्ट टू परचेज द ओरिजिनल बिंग ह्यूमन टी शर्ट तो यू विल गो टू द बिंग ह्यूमन शोरूम्स शॉप्स. सो यू कैन सी दैट सम ऑफ द इम्पॉर्टेंट कंपनी, सम ऑफ द इम्पॉर्टेंट मैन्युफैक्चर सेल देयर प्रोडक्ट डायरेक्टली टू द कंज्यूमर विदाउट टेकिंग एनी हेल्प ऑफ मीडिएटर्स. सो दिस इज कॉल्ड अ डायरेक्ट चैनल और जीरो लेवल ऑफ चैनल. वाई वी कॉल्ड डायरेक्ट चैनल एज अ जीरो लेवल चैनल बिकॉज इन दिस टाइप ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन चैनल वी कैन नॉट टेक एनी हेल्प फ्रॉम द इंटरमीडिएट्स. बट वैन वी आर टॉकिंग अबाउट द इनडायरेक्ट चैनल तो वी कैन फाइंड दैट द इनडायरेक्ट चैनल क्लासीफाई इन टू द थ्री कैटेगरीज, द वन लेवल ऑफ चैनल, टू लेवल ऑफ चैनल एंड थ्री लेवल ऑफ चैनल. इन द वन लेवल ऑफ चैनल यू कैन फाइंड दैट वी यूज द वन इंटरमीडिएट्स, वी कैन टेक द हेल्प ऑफ वन इंटरमीडिएट दैट इज रिटेलर. इन दिस सिचुएशन मारुति सुजुकी एंड डिफरेंट काइंड्स ऑफ ऑटोमोबाइल्स कंपनीज स्पेशली फॉर द बाइक स्कूटीज एंड कार्स, फर्स्टली ही अपॉइंट देयर रजिस्टर्ड रिटेलर्स, फर्स्टली मैन्युफैक्चर कार एंड ऑटोमोबाइल्स थिंग्स, एंड देयर आफ्टर ही
provide such cards to the retailer, and thereafter retailers sell the automobiles, that is a car, bikes and scooters, to the consumer. The two level of channel, why we called a two level of channel, because of in this kind of things, in this kind of distribution channel, we use the two person, the two intermediaries for this, for the help of the selling of goods and services to the consumer, that is wholesale and retail. Generally this kind of distribution channel is useful for the non-durable product like a soap, tea, salt, sugar and ghee, and you can see that a various kind of the, you can also see that with the vegetables, you can see that the manufacturer, that is a farmers, that is a kisan, firstly he manufacture their products, like usne apni fasal crops ko banaya, manufactured kiya, and thereafter he sell their crops in the vegetable market, that is known as the sabji mandi and phal mandi. Aur uske baad wahan pe chote chote jo jo thele wale hote hain ya jo street vendors hote hain jo ki sabjiyan bechte hain, वो क्या करते हैं अपने अकॉर्डिंग, अपने एरिया के डिमांड के अकॉर्डिंग छोटी छोटी क्वांटिटी में सब्जियां खरीदते हैं, एंड देयर आफ्टर वो घर घर घूम के या फिर अपने स्ट्रीट, जो भी उनके स्ट्रीट वेंडर जिस एरिया के हैं वहां पे अपना ठेला लगाकर अपने गुड्स को कस्टमर तक पहुंचाते हैं. सो यू कैन सी द वेजिटेबल्स एंड लाइक एज वेल एज द फ्रूट्स आर नॉन ड्यूरेबल प्रोडक्ट्स. सो यू कैन सी दिस एग्जाम्पल एट योर होम एज वेल एज वेन वी आर टॉकिंग अबाउट द थ्री लेवल ऑफ चैनल. So three level channel, we use a three intermediaries for the distribution of goods and services to the manufacturer. Firstly one the agent, second is a wholesale, and third one is retail. Generally such kind of indirect channel used by the manufacturer to create a, to cover the wide area of the country. जनरली ये एजेंट्स को अपॉइंट करना मैन्युफैक्चरर के काफ़ी कॉस्टली होता है, बट मैन्युफैक्चरर अगर अपने प्रोडक्ट्स को देश के कोने कोने तक पहुँचाना है, कंट्री के हर एरिया में पहुँचाना रहता है, तो फर्स्टली ही वॉन्ट टू एडॉप्ट थ्री लेवल ऑफ चैनल, बिकॉज विदाउट दी टेकिंग द थ्री इंटरमीडिएट्स, दैट इज एजेंट, होलसेल एंड रिटेलर, एनी प्रोडक्ट, नन ऑफ द प्रोडक्ट कैन नॉट बी अवेलेबल एट अ राइट प्लेस एट अ राइट टाइम फॉर द कंज्यूमर. So I hope today we clearly understand what is a type of distribution channel, and you can see that there are basically two types of channel of distribution, the direct channel and indirect channel. Indirect channel can classify into the three categories, the one level of channel, two level channel and three level of channel. One channel include retailer, two level of channel include wholesale and retailer, and three level of channel include agents, wholesale and retailer. So now we will move to the next topic of this chapter, that is the second decision covered under the place mix, that is a physical movement of goods. The second decision covered under the place mix, that is a physical movement of goods, that is also known as a physical distribution. What is physical distribution of goods and what is physical distribution? Let's discuss it. The physical handling and movement of goods from place of production to the place of distribution is called physical distribution. Means physical distribution place mix का एक ऐसा category है, एक ऐसा component है, जिसमें हम इन सारी चीज़ों पर discussion करते हैं कि किस तरह से हम अपने goods को manufacture place से यानी production place से distribution place तक लेकर जाएंगे. It covers all the activities required to physically move the goods from the manufacturer to the consumer. यानी physical distribution activities में हम ये सारी चीज़ों पर component करते हैं कि what are the method, what are the techniques by which we physically move the goods from the manufacturer to the consumer. यानी हम किस तरह से अपने goods को, manufactured goods को easily consumer तक पहुँचा सकते हैं. Distribution of channel तो ये बताता है कि हम कितने levels को follow कर सकते हैं. जनरली यू विल गेट कन्फ्यूज, सर फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ गुड्स एंड फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन में क्या डिफरेंस है. सो द चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन एंड फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ गुड्स डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर, बिकॉज चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन गिव मी द फ्रेमवर्क एंड आउटलाइन कि
हमें किसी भी गुड्स को या किसी प्रोडक्ट को कस्टमर तक पहुंचाने के लिए कितने मीडिएटर्स इंटरमीडियरीज की ज़रूरत पड़ेगी, बट विद द हेल्प ऑफ फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन वी कैन टेक द डिसीजन रिलेटेड टू द फिजिकली मूव द गुड्स फ्रॉम द मैन्युफैक्चरर टू द कंज्यूमर। अब जैसे अगर मैं आपको एग्जाम्पल दूँ, लेट्स वी टेक द वन एग्जाम्पल फॉर अंडरस्टैंडिंग दिस कॉन्सेप्ट फॉर यू, दैट इज द नंबर वन, सपोज इफ यू वॉन्ट टू प्रोड्यूस एनी गुड्स, ठीक, आपने किसी गुड्स को प्रोड्यूस करने का डिसीजन लिया, तो आपने गुड्स प्रोड्यूस कर लिया। अब फर्स्टली यू वॉन्ट टू नो कि ये गुड्स कंज्यूमर तक कैसे पहुँचेगा, तो कंज्यूमर तक पहुँचाने के लिए यू विल टेक द डिसीजन, यू विल फॉलो द टू लेवल चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, दैट इज़ यू विल टेक द हेल्प ऑफ मैन्युफैक्चरर एंड रिटेलर, मैन्युफैक्चरर होलसेलर एंड रिटेलर देयर आफ्टर कंज्यूमर, यानी फर्स्टली यू मैन्युफैक्चर द प्रोडक्ट, देयर आफ्टर यू विल सप्लाई द प्रोडक्ट टू द होलसेलर, एंड देयर आफ्टर होलसेलर प्रोवाइड द गुड्स टू द रिटेलर, एंड रिटेलर देयर आफ्टर सोल्ड द गुड्स टू द कंज्यूमर, ओके। बट द ऑल द एक्टिविटी कैन नॉट बी कंप्लीटेड विदाउट टेक द हेल्प ऑफ फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन, बिकॉज देयर आर वेरियस काइंड ऑफ फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन एक्टिविटीज विच कैन हेल्प टू फिजिकली मूव द गुड्स फ्रॉम द मैन्युफैक्चरर टू द कंज्यूमर। दैट इज द फर्स्ट वन इज ऑर्डर प्रोसेसिंग, यू कैन सी दैट द ऑर्डर प्रोसेसिंग मीन्स कि यू विल रिसीव द ऑर्डर फ्रॉम द होलसेलर, यू विल रिसीव द ऑर्डर फ्रॉम द रिटेलर, इफ़ यू वॉन्ट टू फॉलो द डायरेक्ट चैनल, तो फर्स्टली आपके पास एक ऑर्डर प्रोसेसिंग सिस्टम भी होना चाहिए। ऑर्डर प्रोसेसिंग सिस्टम हेल्प्स टू अंडरस्टैंड कि आपके प्रोडक्ट की डिमांड कितनी है, कस्टमर की फीडबैक क्या है, ये सारी चीज़ें आपको पता चल जाती हैं। सो ऑर्डर प्रोसेसिंग सिस्टम प्रोवाइड फॉर द एन एक्यूरेट एंड स्पीडी प्रोसेसिंग ऑफ ऑर्डर, इन द एब्सेंस ऑफ दिस गुड्स विल रीच द कस्टमर इन रॉन्ग क्वालिटी एंड नॉन क्वान्टिटी, रिजल्टिंग इन डिससेटिस्फैक्शन ऑफ वॉट कस्टमर। द सेकेंड वन इज द ट्रांसपोर्टेशन, येस इट मीन्स कैरिंग रॉ मटेरियल एंड फिनिश गुड्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर। अगर आपको किसी गुड्स को मैन्युफैक्चर करना है तो मैन्युफैक्चर करने के लिए आप कितने भी लेवल अच्छे कर लो, बट अगर ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी अच्छी नहीं होगी तो यू विल कैन नॉट रिसीव द रॉ मटेरियल एट राइट टाइम, एंड यू विल नॉट प्रोवाइड योर फिनिश गुड्स टू द एजेंट्स। एजेंट्स तक भी पहुँचाने के लिए आप पर ट्रांसपोर्टेशन होना चाहिए, एजेंट से इन्फॉर्मेशन चाहिए आपको कि आपको कितने ऑर्डर सप्लाई करने हैं, उसके लिए ऑर्डर प्रोसेसिंग फैसिलिटी होनी चाहिए, एज वेल एज वेयर हाउसिंग, द वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ द डिस्ट्रीब्यूशन चैनल, द वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ द फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन, दैट इज वेयर हाउसिंग। वेयर हाउसिंग हेल्प्स टू क्रिएट द टाइम यूटिलिटी, विद द हेल्प ऑफ वेयर हाउसिंग यू विल क्रिएट द टाइम यूटिलिटी, बिकॉज यू विल स्टोर द गुड्स, शॉर्टिंग द गुड्स एट वन प्लेस, इट हेल्प्स इन द प्रॉपर प्लेसमेंट ऑफ गुड एंड प्रोवाइडिंग फैसिलिटी टू स्टोर द दैम, सो दैट दे कैन बी मेड अवेलेबल अस एंड वेन डिमांडेड बाई द मार्केट, यानी आप उसको इजिली मार्केट में डिमांड कर सकते हैं। जैसे आपने अपनी हर स्टेट्स में अपने अपने होलसेलर अपॉइंट किए हों, अब होलसेलर के पास प्रॉपर वेयर हाउसिंग की फैसिलिटी नहीं होगी, या सपोज मैन्युफैक्चर के पास वेयर हाउसिंग की फैसिलिटी नहीं होगी, तो आप कितने भी अच्छे एजेंट्स, कितने भी अच्छे आप मीडिएटर्स रख लो, आप अपने डिमांड्स फुलफिल टाइमली नहीं कर पाओगे, ओके। द फोर्थ वन इज द इन्वेंट्री कंट्रोल, यू हैव टू अ स्ट्रॉन्ग इन्वेंट्री कंट्रोल मेजर, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू, क्योंकि बिकॉज ऑफ इन्वेंट्री कंट्रोल यू कैन नॉट बी टेक एनी आइडिया अबाउट दी लेवल ऑफ इन्वेंट्री, यानी आपके पास इन्वेंट्री एक्सेस है कि कम है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर हम आपको घर की बात करें, घर तो यू नो वेरी वेल, जब आपके घर का राशन होता है वो मम्मी कब खरीदने जाती हैं, जब टोटली ख़त्म हो जाए, घर में खाने को कुछ ना हो तब जाती हैं लेने, या फिर खाना ख़त्म होने वाला होता है, राशन ख़त्म होने वाला होता है तब जाती हैं। तो यू नो वेरी वेल सर, मम्मी ख़त्म होने से पहले ही ला देती हैं। सो यू नो वेरी वेल एवरी बिजनेस मैन हैव अ आइडिया अबाउट द इन्वेंट्री कंट्रोल, बिकॉज हमारे पास ऑप्टिमम इन्वेंट्री अवेलेबल होनी चाहिए, बिकॉज अगर इन्वेंट्री अवेलेबल नहीं होगी तो हम प्रोडक्शन नहीं कर पाएंगे। रॉ मटेरियल के पॉइंट ऑफ, अगर हम फिनिश गुड्स का प्रॉपर इन्वेंट्री नहीं है तो ड्यू टू एनी रीज़न इन फ्यूचर में अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ गई, आपकी मशीनरी ख़राब हो गई, आपका ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम थोड़ा डिस्टर्ब हो गया, तो हाउ विल यू सप्लाई सच प्रोडक्ट ऑन टाइम। सो देयर इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट टू डिस्कस ऑन दोज फोर फैक्टर विच हेल्प्स टू द फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ गुड्स, विच हेल्प्स टू द
handling and movement of goods from place of production to the place of distribution. The first one is the order processing system. Number second is transportation. Number third is warehousing. And number four is inventory control. So you can see that all four factor helps to you to create a effective time utility, place utility and money utility, because time is a money. So at the end of this video, I want to explain one thing for you. The topic physical distribution, now the topic is physical distribution, is replaced by CBSE due to the corona COVID-19 situation. You know very well, CBSE reduced the 30% syllabus from each and every subject of class 12 as well as in class 10th. So you can see that this topic is eliminated from your board examination session 2020-21. So this topic is expressed by me to you for the general idea about the second decision concerned, and second decision included, the second is decision related to the physical movement of goods, and it is a very important part of the third mix of marketing, that is a third element of marketing, is that is a place mix. So in the next video we will move to the next and last element of marketing mix, that is a promotion mix. So I hope today we cleared all the topic very easily. So aaj ke liye itna hi. Thank you. Thanks a lot.